देखिए दोस्तों, ये कुबोटा का A2 211N मॉडल आ चुका है, जो 21 हॉर्स पावर में है, नियो स्टार। अब इसके बारे में हमारे जो हैं इरशाद भाई बताएंगे आपको। जी भी आप बताओ। सर ये कुबोटा ट्रैक्टर 21 हॉर्स पावर है जी, 3 सिलेंडर ट्रैक्टर है। 3 सिलेंडर। ये जापान के जो इंजन है, जैपनीज इंजन, ये कुबोटा का अपना इंजन है इसके अंदर। जी, ये कंपनी क्या है 14 HP से लेकर 4 सेट में अपने इंजन खुद बनाती है। जी। ये 21 हॉर्स पावर का 3 सिलेंडर ट्रैक्टर है, जो कि आपको मैं इसके इंजन दिखा देता हूँ। तो इसका इंजन है कुबोटा का, वो 21 हॉर्स पावर है, 3 सिलेंडर। 3 सिलेंडर। कुबोटा का अपना इंजन लगा हुआ है इसके अंदर। जी, ठीक है सर। जी, ये डबल जाली का रेडिएटर लगा हुआ है इसके अंदर। जी, ये आपका इंजन एयर कूल है, इसका एयर फिल्टर लगा हुआ है, एयर कूल है ट्रैक्टर का। अच्छा अच्छा एयर कूल ट्रैक्टर। अच्छा, ठीक है। इसका जो फ्यूल टैंक है वो 23 लीटर का फ्यूल टैंक है। 23 लीटर का फ्यूल टैंक 23 लीटर का। और ये ट्रैक्टर आपका 4x4 ट्रैक्टर है, 4x4 मॉडल में है। 4x4 मॉडल है। जी, ये आपका 2 व्हील ड्राइव चलता है, 4x4 भी चलता है। जी। और इसका जो गेयर बक्से की बात करें, गेयर बक्सा आपका हाई लो मीडियम गेयर बक्सा है। हाई लो मीडियम, हाई लो मीडियम यानी कि आपके तीन इसके 3 गेयर, 3 स्पीड मिलेगी हमें। 3 मिली गेयर है। ठीक 3 है। इसमें, एक हाई, एक लो, एक मीडियम। इसमें 9 गेयर आगे के, 3 इसके पीछे के हैं। इसका स्टीयरिंग, सादा स्टीयरिंग है, मैकेनिकल स्टीयरिंग है। इसमें पावर स्टीयरिंग में आता है ना। 21 में आपका मैकेनिकल स्टीयरिंग में आता है, 24 और 27 में आता है पावर स्टीयरिंग। 24 और 27 में। पावर स्टीयरिंग। जी, इसमें ये ट्रैक्टर जो आपका ड्राफ्ट लीवर के साथ में है। ड्राफ्ट लीवर के साथ में दो ट्रैक्टर आते हैं 21 हॉर्स पावर में। एक सिंगल लीवर आता है, एक में जी। ड्राफ्ट लीवर आता है। ये ड्राफ्ट- ड्राफ्ट लीवर बिग टायर ड्राफ्ट लीवर के साथ में है। ड्राफ्ट लीवर के साथ। ड्राफ्ट लीवर जो बड़े ट्रैक्टर होते हैं ना, 2 लीवर जो होते हैं हाइड्रोलिक के, दोनों लीवर है इसके अंदर। ठीक है। ड्राफ्ट लीवर का पोजीशन ये है कि आपके हाइड्रोलिक सेंसिंग आती है इसके अंदर। जी, जैसे टीलर चलाओ, हैरो चलाओ, रोटेटर में सारा काम करता है। ठीक है। हाइड्रोलिक कैपेसिटी इसकी भी 6.5 कुंटल की है। 6.25 कुंटल की हाँ जी। लिफ्ट क्षमता। हाँ जी। इसका वेट कितना होगा ट्रैक्टर का? 6.5 कुंटल। 6.5 कुंटल। हाँ जी। और इसकी एक्स शोरूम कीमत एक्स-शोरूम कीमत की 4,25,000 रुपये। 4,25,000 रुपये एक्स शोरूम। एक्स-शोरूम। आज जुलाई 2019 में। ठीक है दोस्तों, वीडियो का चक्कर भी इसमें डबल है। PTO के, अच्छा ठीक है, 540 के 980 चक्कर, ये पीटीओ चक्कर है इसका। ठीक है। ये ट्रैक्टर जो आपका और ये क्या चीज़ है? ये आपके हाइड्रोलिक की कैपेसिटी कम भर्ती करने के लिए। अच्छा, हाई लो स्पीड कम करने भर्ती के करने लिए। के लिए। हाई लो करने के लिए। ये आपका जो लीवर है, ये वाला, ये जी। आपका 4x4 2x2 करने के लिए। जी, जी, नीचे आपका 2x2 चलेगा, ऊपर होगा तो 4x4 चलेगा। ठीक है। इसके क्या अगले पहिए भी एक्सल से जॉइन हो जाएंगे। इसके पिछले टायर क्या साइज है? 8 3 20 के हैं 8 3 20 और 7 12 के। और 7 12 के हैं। जी। ये हैवी ड्यूटी हैवी एक्सल में है। MRF पे जाने के लिए। MRF के टायर हैं इसमें। दोस्तों ये 3 सिलेंडर में है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करियो, चैनल को सब्सक्राइब करियो। कुबोटा आ चुका है इंडिया में धूम मचाने के लिए। धन्यवाद।